हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय लर्निंग अबाउट मेडिसिन चैनल। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ZXP सिरप के बारे में। ZXP सिरप का इस्तेमाल क्यों करते हैं? सूखी खांसी के लिए, गले में खराश, नाक बंद, सर्दी जुकाम के लक्षणों में किया जाता है। तो इसी टॉपिक पे आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ZXP सिरप के कंपोजिशन के बारे में, MRP के बारे में, डोसेज के बारे में, यूजेस और साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में पूरी जानकारी। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड एंड तक वीडियो ज़रूर देखिए। तो चलिए जानते हैं ZXP सिरप के बारे में। ZXP सिरप की कंपोजिशन क्या है? ZXP सिरप में कंपोजिशन है पैरासीटामोल 250 mg का, जो कि बुखार और बदन दर्द को कम करने के लिए बहुत ही असरदार काम करता है। उसके बाद क्लोरफेनिरामिन मेलेट, जो कि 2 mg का रहता है और जो एंटी हिस्टामिन है, जो एलर्जी से होने वाली छींक, नाक बहना, आँखों से पानी बहना जैसे लक्षणों को कम करता है। उसके बाद फिनाइल एफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, जो कि 5 mg का होता है, जो कि एक डीकंजेस्टन होता है, जो नाक की सूजन को कम करके सांस लेने में आसानी करता है। उसके बाद सोडियम सिट्रेट, जो 60 mg का होता है, गले की खराश हो, चिपचिपाहट को कम करने के लिए यह एक म्यूकोलाइट एजेंट होता है, उसी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। उसके बाद और एक कंपोजिशन होता है, वो है मेंथॉल 1 mg, जो कि गले को ठंडक और आराम देता है, खांसी से तुरंत राहत देने में मदद करता है। तो ये थे ZXP सिरप के कंपोजिशन के बारे में। उसके बाद ZXP सिरप के यूजेस की बात करें तो ZXP सिरप बहुत ही असरदार सिरप है सूखी खांसी के लिए, जुखाम के लिए, गले में खराश हो, बंद नाक, हल्का बुखार के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है और सिर दर्द या बदन दर्द के लिए भी बहुत ही इस्तेमाल किया जाता है और फ़ायदेमंद भी होता है। तो ये थे यूजेस के बारे में। उसके बाद ZXP सिरप की डोसेज की बात करें तो बच्चों के लिए डोज की मात्रा जो होती है आमतौर पर 2.5 to 5 ml दी जाती है, लेकिन आपको बच्चों के लिए जो डोज है डॉक्टर की सलाह से ही देना है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही बच्चों के लिए डोज देना है। तो ये थे डोसेज के बारे में। उसके बाद MRP की बात करें तो ZXP सिरप की कीमत 80 से 110 तक होती है और ये जो सिरप है आमतौर पर आपको 60 ml की बोतल में अवेलेबल होता है। तो ये थे MRP के बारे में। उसके बाद ZXP सिरप के साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो हर दवा की तरह इसके भी कुछ हल्के साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं अगर आप ZXP सिरप का ज़्यादा इस्तेमाल करते हो तो, जैसे कि नींद आना, मुंह सूखना, चक्कर आ सकती है, पेट में हल्की परेशानियां भी हो सकती है और कुछ रेयर केसेस में एलर्जी या त्वचा पर रैशेज भी आ सकते हैं। अगर आप ZXP सिरप का ज़्यादा इस्तेमाल करते हो तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। उसके बाद प्रिकॉशन की बात करें तो 2 साल से छोटे बच्चों को डॉक्टर से ही पूछे बिना दवाई आपको देनी नहीं है और दवा लेने के बाद गाड़ी न चलाएं, इससे नींद भी आ सकती है। उसके बाद अगर पहले से कोई लीवर या हार्ट प्रॉब्लम है तो डॉक्टर को ज़रूर बताइए। उसके बाद इस दवा को कोल्ड, फ्लू या एलर्जी की दूसरी दवाओं के साथ मिक्स करने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लेना। तो ये थे प्रिकॉशंस के बारे में। तो ये थी पूरी जानकारी ZXP सिरप के बारे में। आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में दी गई है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो आपको किस मेडिसिन टॉपिक पे चाहिए प्लीज़ कमेंट कीजिए। और
थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक